हाँ जी, बिहार की पहली अमृत भारत, यानी देश की ये पहली अमृत भारत, इसलिए 2.0 ये अलग ही फैसिलिटी, अलग ही इसमें चेंजमेंट किया गया है। इसमें सबसे अच्छा चेंजमेंट हम बताया क्या लगा है भाई साहब, टॉक बैक यूनिट, जो कि आप इमरजेंसी में लोको पायलट सर से बात कर सकते हैं। जैसे कि आपको इमरजेंसी कुछ ऐसा सीन आ गया कि आपको ट्रेन रुकवानी है, तो आप लोगों को यहाँ से प्रेस कीजिएगा तो आप लोग यहाँ से कनेक्टिंग होगा, यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा, तो स्पीकर से आप बात कर सकते हैं कि लोको पायलट सर से क्या है क्या नहीं सीन है, तो आप वहाँ से ट्रेन रुकवा सकते हैं। सबसे इस गाड़ी में सबसे बेस्ट लगा ये स्लीपर और जनरल में दोनों में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ये फैसिलिटी। यहाँ से टच करने प्रेस करने के बाद में आप लोगों को एक ही बार कॉल कनेक्ट हो जाएगा लोको पायलट सर से। तो आप लोगों को फीचर इसमें क्या अच्छा लगा, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए।